اسہ چھ یہ کوشچن آسان ون آسان اگنائٹمنٹ میں ایڈمیشن کرنے پورے خاندان کو پتہ چلتا ہے کیا یہ گیا ہے کے اے ایس پڑھنے بس ون بنو کے ایس اب پھر پوچھنے لگیں گے کب ہے ایگزام ہو گیا آپ کی سلیکشن یہ اتنا پریشر بلڈ اپ ہو جاتا ہے ڈو ناٹ بریگ اباؤٹ کی یور پریپریشن اگر آپ کو سب کچھ آتا ہے اسٹاپ بریگنگ اباؤٹ اٹ اور وڈرا بس آپ کے جو دوست ہیں یہی دوست ہے اب باہر کے جو یونیورسٹی دوست تھے کالج دوست تھے وہ آپ ان کے ساتھ اگر اف دے آر ناٹ پریپیئرنگ دے آر ناٹ ناؤ یور فرینڈس ہاں ان کے ساتھ آپ منیمم کنٹیکٹ میں رہو پلس یہ جو یہاں پر جو دوسرا ابھی پینڈیمک ہے دس سوشل میڈیا یہ ریلز وغیرہ پلیز پلیز وڈرا فرام دیز منیمم یوز کرو اف یو آر ناٹ ایبل ٹو کنٹرول اٹ بٹ منیمائز دس یوز آج کل انسٹاگرام پہ کیا بول یہ پیج آتے ہیں وہ نوٹس بھی دے دیتے ہیں انسٹاگرام پہ دس از رانگ سوشل میڈیا منیمائز اٹس یوز وڈرا فرام یور سوشل لائف جو آپ کے پرانے فرینڈس سے بھول جاؤ ان کو ابھی اسٹڈی گروپ بنا دو جو آپ کے اپنے ابھی فرینڈس ہیں اینڈ اسٹاپ بریگنگ اباؤٹ اٹ ڈو ناٹ ٹیل اینی ون واٹ آئی ایم ڈوئنگ ڈو ناٹ ریویل یور پلانس ٹو دوز ہو ڈو ناٹ کیئر ہو آر ناٹ انوالوڈ ان یور لائف بس اپنے پیرنٹس اور اپنی کلوز فیملی کو پتا ہونی چاہیے Rest they do not need to know. Assalamu alaikum. My name is Mudassir Zaman Drabu. I am this year's rank 53. I will give a brief introduction. My optional subject was public administration and I have done BTech in electronics and communication. Plus I am also post graduation in public administration with NET qualifier. So I have been told to give a seminar. So I guess you are already aware of the pattern of the examination. Or do I need to go briefly through that also? Everybody is aware of the pattern? Okay. See, this was my fifth attempt in the KAS and I qualified after 5 attempts. Yes, it took me almost 9 years to qualify the exam. Main sabko bol raha hu ke there are around 30,000 students who apply for each year. Posts kitne hote hain? Is baar 75. Theek hai. What is the success ratio? پرسنٹیج نکال دو اٹ از لیس دین 1% ایون لیس دین 0.5% تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایون دا برائٹسٹ آف دا برائٹ اسٹوڈنٹ کین ناٹ گو تھرو ان دا فرسٹ اٹیمپٹ اب جو جائے گا اٹس آل بیسڈ آن ایوری ونس فیٹ اینڈ لک ٹھیک ہے کوئی کہے گا میرا فرسٹ اٹیمپٹ ہو گیا اور میں افلاطون ہوں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ 24 گھنٹوں میں 18 گھنٹے بھی پڑھو گے تب بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ فرسٹ اٹیمپٹ میں ہو جائے گا دس ریکوائرز ٹریمینڈس ڈیڈیکیشن اینڈ پرسیورنس کوئی کوشچن ہے آپ لوگوں کو آئی ول بی ہیپی ٹو آنسر یہ تھا میرا انٹروڈکشن آپ یو آر اویئر ود دا پیٹرن آف دا ایگزامنیشن تو بیٹر رہے گا کہ آپ کوئی کوشچن ہوگا تو آپ پوچھ لو آئی ایم ہیپی ٹو آنسر ہاں ہاں نہیں بیٹھے رہو کوئی بات نہیں بیٹھ کے بھی پوچھ سکتے ہو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے ہاں سی ہاں میں سمجھ گیا آپ کا کوشچن بیسک ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں 9 سال بیٹھا رہا میں نے جاب بھی کی ہے آئی گاٹ سلیکٹڈ ان جے اینڈ کے بینک ٹوائس تو دونوں بار میں نے مگر جوائن کر کے چھوڑ دیا دیکھو جب نوٹیفیکیشن آ گئی فار ایگزامپل اس سال 22-20 پوسٹ تھے سو دس واز اے گڈ اپرچونیٹی ادھر اس کے پہلے 1921 میں کتنے تھے 187 اس بار 75 ہے خالی سو یہاں چانسز آف گیٹنگ ان آر ویری ہائی ٹھیک ہے ایز کمپیئر ٹو یہاں پر سو اٹ واز اے کیلکولیٹڈ رسک ٹو گو فار دیز ٹو ایگزامینیشنس
मेरे हिसाब से, तो मैंने ये रिस्क ले ली और एंड आई गिव माई 2 ईयर्स डेडिकेटेड विदाउट डूइंग एनी जॉब हेयर, और मेरा नेक्स्ट अटेम्प्ट में हो गया यहाँ पर। देखो अगर आप पढ़ रहे हो अभी, मैं सबको बोल रहा हूँ गिव यूर 2 ईयर्स डेडिकेटेड टू दिस एग्जाम विदाउट डूइंग एनीथिंग एल्स। 2 साल दे दो आप, 1 साल में तो उसका आपका सिलेबस हो जाएगा। सिलेबस इज सो वास्ट, इट विल टेक एवरीवन एटलीस्ट 1 ईयर टू कंप्लीट द सिलेबस। 1 ईयर आपका अटेम्प्ट में हो जाएगा। आफ्टर 2 ईयर्स स्टार्ट लुकिंग फॉर प्लान बी। ये वाले 2 ईयर डेडिकेटेड दे दो, 1 साल सिलेबस का, 1 साल अटेम्प्ट, इवन नेक्स्ट अटेम्प्ट, गिव योर 2 अटेम्प्ट्स विदाउट डूइंग एनीथिंग। नहीं हो रहा है आफ्टर 2 अटेम्प्ट्स स्टार्ट प्लान बी। मेरे पास बहुत सारे प्लान बी थे, मैं आपको बताता हूँ क्या क्या। देखो प्लान बी अगर हम बोलेंगे, 2 अटेम्प्ट्स मैंने बोला, 2 अटेम्प्ट्स आप डेडिकेटेड दे दो सब लोग। 2 अटेम्प्ट्स में ये सोचो ही मत कि कुछ और करना है, ठीक है। 2 अटेम्प्ट्स के बाद यू विल स्टार्ट लुकिंग फॉर योर प्लान बी। प्लान बी क्या रहेगा, सब लोगों का ऑप्शनल डिसाइडेड है, उसमें आप करोगे पीजी, बेटर इज थ्रू इग्नू। उससे क्या फ़ायदा होगा, देखो क्या फ़ायदा होगा, पीजी 2 साल लगते हैं। जो फ्रेशली ग्रेजुएट है अगर वो अभी एडमिशन लेगा पीजी में, उसको 2 साल लगेंगे, 2 साल। लेकिन पीजी इग्नू में क्या फ़ायदा, यू डोंट हैव टू अटेंड रेगुलर क्लासेस, यू विल जस्ट हैव टू अपेयर इन द फाइनल एग्जामिनेशन। अभी एडमिशन ले लिया फॉर एग्जाम्पल दिसंबर, अगले साल दिसंबर में खाली अपेयर होना है। इससे क्या फ़ायदा होगा, जो ये 2 साल यहाँ पर लगेंगे, ये 2 साल हम क्लासेस नहीं अटेंड करेंगे पीजी के, यहाँ पर क्या करेंगे हम, प्रेपरेशन। 2 साल के बाद यू विल हैव योर पीजी डिग्री इन योर हैंड होगी, और ऐसा लगेगा भी नहीं 2 साल ज़ाया हो गए अगर यहाँ पर फेल हो गए। समझ आ रहा है, इफ़ यू आर नॉट एबल टू क्वालिफाई इन द 2 अटेम्प्ट्स, दोज 2 अटेम्प्ट्स वी कैन कंपेंसेट हेयर। समझ आ रहा है, अगर हमने पीजी इग्नू से कर लिया, 2 साल के बाद डिग्री तो हाथ में आएगी ना, वो नहीं लगेगा कि मैंने ज़ाया कर दिया। ये हो गया एक, दिस इज़ योर, यू कैन टेक दिस पाथ ऑल्सो, नेक्स्ट पाथ विल सी। इंजीनियर्स कौन कितने हैं यहाँ पर, बीटेक वाले बस इतनी दो ही है। बीटेक वालों का सी सेट यूजुअली स्ट्रांग होता है, ठीक है। दिस इज योर सेकंड पाथ आईबीपीएस के एग्जाम्स। इसमें को कहाँ पर हम जाते हैं, बैंक्स में। अब जो आर्ट्स वाले हैं उनके लिए ये पाथ इज नॉट वैलिड, दिस इज वैलिड फॉर दोज विद द मैथमेटिकल बैकग्राउंड, ठीक है। यहाँ पर रीजनिंग, कॉम्प्रहेंशन, कॉन्ट वगैरह होता है। प्लान थर्ड, इफ़ दिस वी आर नॉट एबल टू गेट थ्रू हेयर, प्लान थर्ड विल बी दो अटेम्प्ट के बाद ये सारे फॉर्म्स हम अप्लाई करेंगे। अभी मेरा दो स्टूडेंट कुछ 2-3 दिन पहले फ़ोन कर रहा था, बोल रहा था इस 10 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम है ना एक VLW, हाँ उस पर मैंने भी फॉर्म भरा है। वो बोल रहा है मुझे, सर मुझे समझ नहीं आ रहा मैं दूँ एग्ज़ाम कि नहीं। मैं कह रहा हूँ क्यों नहीं दोगे, बोल रहे सर मैं KS के लिए पढ़ रहा हूँ, मुझे लग रहा है ये मेरी डिग्निटी के ब्लू है। दिमाग के अंधे तुम दिखा रही हो अभी, वट एवर इज कमिंग इन योर वे जस्ट ग्रैब इट, ठीक है। इवन दो दिस इज Level 2 एग्जाम, बट एटलीस्ट यू विल हैव फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस हियर, हाँ। सो दिस इज योर, आपके प्लान भी ऐसे बनते हैं यहाँ पर। अगर यहाँ पर पीजी हो गया, उसके बाद हम नेट करेंगे, यू आर एबल टू अप्लाई वेयर, एज AP। यहाँ पर आप PO बन सकते हो, यहाँ पर आप बैंकिंग एसोसिएट बन सकते हो, और यहाँ पर तो SSC CGL में देर आर इवन बेटर पोस्ट ऑल्सो, राइट। जैसे इंस्पेक्टर, फाइनेंस इंस्पेक्टर हो गए, रेलवे में जॉब है, कैग में जॉब है, यहाँ पर SSB के कुछ अच्छे पोस्ट हैं। तो दीज आर योर वेरियस प्लान्स इफ दिस फ्लाई फेल्स।
दो अटेम्प्ट यू गिव डेडिकेटेड विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन देन थिंग्स विल बी ईजी फॉर यू. मेरा 9 ईयर्स का हो गया लेकिन आई हैड मल्टीपल प्लान. मेरा यही प्लान भी इट वॉज ओके. आई हैड दिस ऑल्सो एंड आई हैड अप्लाइड ऑल दी पोस्ट फॉर हेयर ऑल्सो. इवन मेरा ये फॉर्म भी मैंने भरा था. सो आई टुक अ रिस्क. इट इज़ वर्थ. रिस्क इज वर्थ टेकिंग. फिर फ्रूट्स ऑफ द रिस्क आर इवन बेटर ऑल्सो. कोई और क्वेश्चन? ऑप्शनल मेरा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन था और मैंने इग्नो में उसमें पीजी भी करा था विद नेट. ऑप्शनल अपने यू आई विल सजेस्ट कि जो आपका ग्रेजुएशन में ऑप्शनल है अगर कोई आर्ट्स वाला है मतलब ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड से तो जिसमें ग्रेजुएशन की है बेटर रहेगा उसी में एक चुन लो. इंजीनियरिंग का मुझे नहीं लगता इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स को इंजीनियरिंग सब्जेक्ट लेना चाहिए. आपका क्या बैकग्राउंड है? बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन. तो आपका मैनेजमेंट भी ले सकते हो आप, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी ले सकते हो आप, सोशियोलॉजी और एंथ्रो बेटर. अच्छा ऑप्शन है. एंथ्रो इज बेटर देन सोशियोलॉजी. सोशियोलॉजी में मार्क्स नहीं आ रहे हैं अभी JKAS में बट एंथ्रो इज स्कोरिंग गुड. इवन एंथ्रो हैज़ नॉट परफॉर्म्ड वेल दिस ईयर ऑल्सो. सो डिपेंडिंग अपॉन बैकग्राउंड आपका मैनेजमेंट है आई सजेस्ट ईदर ऑप्ट फॉर मैनेजमेंट और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. हाँ यस एंथ्रो. So there, this was the thing that anthropology is scoring highest. Even 2021, anthropology ने sweep कर दिया यहाँ पर. Maximum selections were from anthropology. Anthropology highest score here was I think 333. Yes, 333 was last year. But this year 2022 में anthropology का maximum गया है 292. Even this year 337 was score of यहाँ पर 337 highest हो गया है. That is medical science. इवन उर्दू लिटरेचर इज़ स्कोरिंग 300+ इस साल की बात कर रहा हूँ. इवन योर हिस्ट्री इज स्कोरिंग 300+ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑल्सो गॉट 300+ बट एंथ्रो वॉज नॉट एबल टू क्रॉस 300 दिस ईयर. और कौन सा सब्जेक्ट? उर्दू लिटरेचर पंजाबी में भी 333 आए हैं. हिंदी लिटरेचर में भी 330 आए हैं इस साल की बात कर रहा हूँ. सो यस एंथ्रो ऑप्शनल बायस इज देयर इसमें कोई डाउट नहीं है बट दिस इज़ द रूल्स ऑफ द गेम. यू हैव टू प्ले इट अकॉर्डिंग टू द रूल्स. ये हर साल होता है. इट इज़ नॉट ए न्यू थिंग. एवरी टाइम दिस हैपन्स दैट वन ऑप्शनल स्कोर्स हायर देन अदर. एंथ्रोपोलॉजी का अभी तक चल रहा था बट इस साल एंथ्रोपोलॉजी टुक अ हिट. इट टुक अ वेरी क्रूड हिट आई वुड से. एंथ्रोपोलॉजी में भी मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर फ्रॉम एंथ्रोपोलॉजी. सो नेचुरली मैक्सिमम सिलेक्शंस विल बी फ्रॉम एंथ्रोपोलॉजी. Even if it was not able to score higher yahan par, but still maximum candidates are from anthropology. Still then only 500 marks are from optional. You have how many are left then? I think 1250. 1250 is general. You can score here. Yahan par agar aap score nahi kar pa rahe ho yahan par to aap this is common for everyone. You can score here also. So that is the answer to your question. Anyone else? Main focus should be आपका mains का exam. अभी आप preparation कर रहे हो focus on the mains exam. Answer कैसे लिखना है आपके यहाँ पर classes हो रहे हैं sir को पूछो आप answer कैसे लिखना है. आप खुद answer attempt करो. अगर class में नहीं दे रहे answer You come up with your own questions and write the answers and आप teacher को बोलो मुझे ये evaluate करके दो because you are admitted here, you have paid, they will evaluate. Focus अभी आपका होना चाहिए mains examination पे. Prelims जब when prelims will be near you can focus on prelims that time but this time in the class the focus should be entirely on mains examination.
व्हाट एल्स? नो, एंथ्रो इज स्कोरिंग गुड बट आई डोंट थिंक सोशियोलॉजी इज स्कोरिंग. किसी ने बोला आपको सोशियोलॉजी? हैव यू टॉक टू समवन अबाउट सोशियोलॉजी ऑप्शनल? नो, पीपल आर स्विचिंग फ्रॉम सोशियोलॉजी टू एंथ्रो. सोशियोलॉजी हैज नॉट बीन एबल टू स्कोर गुड फ्रॉम कपल ऑफ ईयर्स इन द केस. आई डोंट नो अबाउट द यूपीएससी. मैं रीजन विल एग्जामिनर विल टेल यू, बट इफ वी लुक एट द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्वालिफाइंग फ्रॉम सोशियोलॉजी, इट इज़ क्वाइट लेस. एंड सोशियोलॉजी एंड एंथ्रोपोलॉजी ये एक ही सिलेबस है लगभग. सी सोशियोलॉजी, एंथ्रो इज सबसेट ऑफ सोशियोलॉजी. सबसेट समझते हो? यू आर फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड. अगर इस सिलेबस देखेंगे हम, सोशियोलॉजी का एंथ्रोपोलॉजी से ही, एंथ्रोपोलॉजी का सोशियोलॉजी से ही सिलेबस निकलता है. सो इफ यू आर थिंकिंग अबाउट दीज टू ऑप्शंस, आई वुड सजेस्ट बेटर गो फॉर एंथ्रोपोलॉजी बिकॉज सिलेक्शंस आर कमिंग फ्रॉम एंथ्रोपोलॉजी. ऑप्शनल सब्जेक्ट वी विल सी इफ एन ऑप्शनल सब्जेक्ट इज परफॉर्मिंग द क्राइटेरिया इज इफ इट इज स्कोरिंग हाउ मच 300 प्लस. योर ऑप्शनल शुड स्कोर 300 प्लस, इवन 290. Anything about 290, 300 is a better performing optional. So accordingly, we will decide whether an optional is better or not. I don't think whoever has come in our list from sociology has scored 300 or 290. I'm not sure. I don't think that anyone has performed that well. 300 is the criteria. We will look at the optional, whether it is scoring or not. Talk to your seniors. Unko bolo kaun se optional achhe hain. Which optional is scoring? ऐसा अन मतलब there are many factors in which we choose our optional. One being your interest. Second is your whether you are in, you have the background of optional or not. And third most important is whether it is performing or not. सब वो सब दोनों ठीक है. ये important factor है यहाँ पर. Is your optional performing or not? आपके ऑप्शनल में कितने मैक्सिमम जा रहे हैं? इफ इट इज लास्ट ईयर सोशियोलॉजी का देर वॉज आई थिंक, इसको कैसे रब करेंगे, इसको छोड़ दो. इट इज 242 वॉज हाइएस्ट इन सोशियोलॉजी लास्ट ईयर. इसको कैसे कंपीट करोगे? यहाँ पर कितना डिफरेंस है इधर. दिस इज एज इफ यू आर राइटिंग, एज इफ यू आर, दिस वन इज राइटिंग योर वन एडिशनल पेपर. कितने कितना डिफरेंस है? आई थिंक दिस इज अराउंड 100, ठीक है 91. एज इफ समवन इज writing an additional paper and you are not writing it. ठीक है. So this is the, this one criteria is the, these are the criteria. Every criteria is important. Last में ये वाला बच जाता है whether your optional is performing or not. ये आप जैसे अभी आप you are in the preparation mode, you should be knowing this which optional is performing. इस साल का आपको पूछना चाहिए था लोगों से what is the analysis of this year's optional, which optional is performing better, which optional has scored 300 plus. मेरे ख्याल से ना लास्ट ईयर को हुआ 300 सोशियोलॉजी का, ना इस साल. एंथ्रो का 292 हाईएस्ट हो गया इस साल. इवन पाबेड परफॉर्मेंस, पाबेड का मैक्सिमम इस साल है 307.5 हाईएस्ट स्कोर इन दी पाबेड आल्सो. कौन बोल रहे हैं? योर ऑप्शन इज पाबेड. सो ये दिस विल बी वेरी स्पेसिफिक टू यू. अभी हम बाद में बात करेंगे आपसे. पहले अगर कोई जनरल क्वेश्चन होगा रिलेटेड टू मेंस और प्रीलिम्स और इंटरव्यू और जीएस 1 2 3 4. हाँ, मैगजीन क्या 360? क्या मैं समझ नहीं रहा हूँ. मंथली मैगजीन्स और पीटी 360. 365 है, मैं तो क्या 361 है. इट इज़ पीटी 365 मंथली और पीटी 365 बेटर है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कितना ही कंटेंट मिलेगा. यहाँ पर अगर हम देखेंगे देर आर अराउंड 110-120 पेजेस पर मैगजीन. यहाँ पर होंगे लगभग 150 इन द एंटायर ईयर. सो विच वन विल गिव यू मोर कंटेंट? दिस इज नेचुरल कंटेंट यहाँ पर होगा. PT 365 ये मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, बट दिस इज़ योर इम्पॉर्टेंट. विच वन? ये दिस इज़ इम्पॉर्टेंट, मेन्स 365 विजन.
दिस इज एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट फ्रॉम योर मेंस. अगर हम अगर दिस ईयर का आप देखोगे ना 22 का ये जीएस पेपर 3, आप इस कंपोनेंट देखना इकोनॉमी, इकोनॉमी के जो भी क्वेश्चन थे दैट वाज फ्रॉम दिस इकोनॉमी का 365. वैसे भी इकोनॉमी में जो भी आएगा दैट विल बी करंट रिलेटेड. सो जो भी करंट के इश्यूज है इकोनॉमी में दैट क्वेश्चन वेर डेल्ट विद बाय योर मेन 365. और यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, आप अगर शॉर्ट्स नोट्स बनाओगे अपने इनका मेंस के लिए शॉर्ट नोट्स बनाओगे दिस विल बी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. क्या होता है मेंस में, देखो मेंस का पैटर्न कैसे रहता है. वे आर वी टेलिंग यू टू फोकस ऑन मेंस डे वन, दिस विल बी योर इंग्लिश एसे एंड इंग्लिश लैंग्वेज विदाउट एनी ब्रेक. डे टू GS1 नेक्स्ट हाफ में GS2 मे बी दे गिव यू ब्रेक हेयर, मे बी दे वोंट गिव यू ब्रेक हेयर. डे थ्री GS3 एंड GS4 कैसे कर पाओगे आप यहाँ पर, 6 घंटे आपको लिखना है एक दिन में एंड दैट टू विदाउट एनी ब्रेक. यहाँ पर एक्सप्लोड हो जाएगा आपका हेड, सर दर्द हो जाता है यहाँ पर. फिर घर जाके यू आर नॉट एबल टू रिवाइज एनीथिंग. घर जाके पहुँचता है इंसान बोलता है अब मैं आधा घंटा एक घंटा आराम कर लूँ वही काफ़ी है. सो यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट बनता है आपका, योर नोट्स, दीज आर एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट. यहाँ पर अगर देखेंगे हमारा यहाँ पर एक दिन का ब्रेक मिला था, वी हैड अ होलीडे ऑफ वन डे. उस दिन में मैंने PT 365 यहाँ पर फोकस किया और जो मैंने यहाँ पर फोकस किया नेक्स्ट डे इवन PT 365 इकॉनमी एंड 365 एनवायरमेंट इवन 365 साइंस एंड टेक. आई वॉज एबल टू रिवाइज इट इन द डे. मैक्सिमम क्वेश्चन वेयर फ्रॉम हेयर ऑलनी. मैंने GS4 पे उस दिन फोकस नहीं किया. यू कैन नॉट फोकस ऑन टू सब्जेक्ट्स ना एक ही दिन में. और यहाँ पर दिस इज इंपॉर्टेंट, आपके अगर अपने नोट्स होंगे दिस विल कम हैंडी रिविजन के टाइम. अगर यहाँ पर साल भर कितना भी पढ़ा होगा इफ़ यू आर नॉट एबल टू रिवाइज इट कोई फ़ायदा नहीं है, सारा ज़ाया हो जाएगा. इतना टेंशन आ जाता है यहाँ पर और इतना प्रेशर आ जाता है. सो दिस कम्स हैंडी अगर आपके पास अपने हैंड रिटन नोट्स होंगे, शॉर्ट शॉर्ट नोट्स होंगे ईच एंड एवरी टॉपिक के. सो आपका रिविजन भी हो जाएगा और आप प्रेशर भी नहीं हैंडल कर पाओ. मसला है कि हाउ टू हैंडल योर प्रेशर, ये कैसे आप हैंडल कर पाओगे. एक तो उसके काम आएगा नोट्स आपके, सेकंड आपका क्या काम है, बी प्रिपेयर्ड. बी प्रिपेयर्ड का क्या मतलब, हाउ विल बी योर प्रिपेयर्ड. देखो इस एग्जाम को टेक इट वेरी सीरियसली. ये आपका ना, दिस इज नॉट योर यूनिवर्सिटी एग्जाम, ये आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम है. ये जो चूक करेगी, अगर इसने वो चूक नहीं कर दी ये आगे निकल जाएगी, ये रह जाएगी. दिस इज नॉट कि 75% लेने हैं सबके, अगर आ जाएंगे सबकी डिस्टिंक्शन आ जाएगी. दिस इज योर फाइटिंग फॉर वॉट, फॉर योर फाइटिंग फॉर सिंगल सीट्स, इवन वन सीट योर फाइटिंग फॉर. 0.05 मार्क्स, अगर मार्क्स परसेंटेज की बात नहीं कर रहा हूँ, मार्क्स, इतने मार्क्स के लिए भी ना यू हैव टू फाइट इट फॉर इट. ठीक है, अभी इस साल 994.5 वॉज कट ऑफ. ठीक है, 994 मगर 5 स्टूडेंट्स के आए थे. देखो फाइनल इन मेंस प्लस इंटरव्यू 5 पीपल हैड स्कोर्ड हाउ मेनी मार्क्स, 994.5. बची थी मगर सीट एक. अब इनको क्या करेंगे, ओनली वन फ्रॉम हेयर क्वालिफाइड डिस्पाइट एवरी 5 स्टूडेंट्स स्कोरिंग सेम मार्क्स, बट देयर वॉज ओनली वन सीट लेफ्ट. So only one student got in. इसलिए मैं बोल रहा हूँ this is not a university exam. University में अगर 75 गएंगे सबको distinction आएगी. यहाँ पर even in scoring highest same marks only one qualified. इसीलिए prepare रहो, this is not your university exam. Take it very seriously. Prepare कैसे रहोगे, try to make notes. ये मैं repeatedly बोल रहा हूँ, try to make notes. सेकेंड इंपॉर्टेंट इज ये मैं सबको बोल रहा हूं, मैक्सिमम लोग हंस रहे हैं मगर दिस इज एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली
इम्पॉर्टेंट, पेन सॉर्ट आउट कर लो। व्हाई, क्या करना है आपको, 20 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। ये तो हम जोश में आके बोल लेंगे 20 क्वेश्चन मैं कर लूंगा अटेम्प्ट, बट 3 घंटे में 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। और ऐसा नहीं है कि जो आपने पढ़ा है वही आएगा, ठीक है। अगर कोई भी अफलातून होगा 12 से 14 क्वेश्चन उसको आते होंगे। यू हैव टू मेक योर ओन आंसर्स एटलीस्ट फॉर 6 क्वेश्चन, इनके लिए सोचना पड़ रहा है। हाँ, फिर 6 क्वेश्चन का आंसर ढूंढ के आपको क्या करना है, यू हैव टू राइट वेरी फास्ट। हाँ, कोई दूसरा आगे ना निकल जाए। इंपॉर्टेंट है कि यू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस, कोई क्वेश्चन छूट ना पाए। दिस इज एन एक्सट्रीमली प्रेशर कुकर सिचुएशन। मैं जब बोल रहा हूँ टेक इट फ्रॉम मी, 5 मेंस मैंने लिख के, 1 मेंस पहला मेंस मैंने किस पेन से लिखा, योर V5। जब मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का एक पेपर ले रहा हूँ, पेपर 1, जब ये चल नहीं रहा था मैंने अपना पेपर ही फाड़ दिया, पेन चलाते चलाते वो ब्रेक हो गया, कट हो गया मेरा पेपर, क्योंकि ये चलता नहीं है। पता नहीं वाई पीपल आर गोइंग फॉर दिस V5, दिस डज नॉट वर्क इन योर एग्जाम, ये बिल्कुल भी नहीं चलता है। पेन सॉर्ट आउट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आपको ये जो है ना, ये इतना सूज जाता है एग्जाम के टाइम, मेक श्योर कि दिस ये रबर वाला पेन हो ताकि आपके इधर स्ट्रेस ना पड़े। ये जोक लगेगा आपको अभी, बट दिस इज नॉट ए जोक। ये जब सूज जाएगा यू विल नॉट बी एबल टू राइट। अगर ये रबर वाला पेन होगा दिस विल बी गिव यू कम्फर्ट हेयर। हाँ, पेन सॉर्ट आउट करना एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। एक तो ये रबर वाला होना चाहिए, प्लस दिस शुड राइट फास्ट। अगर ये अच्छा लिखता है, फास्ट नहीं लिखता है, किसी काम का पेन नहीं है, टेक इट फ्रॉम मी। पेन सॉर्ट आउट करना इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज मेंस में क्या है, आप प्रिपेयर रहो। मतलब क्या, जब पेन सॉर्ट आउट कर दिया आपने, एटलीस्ट 5 पेन ऐसे ले लो साथ। 2 पेन यूज हो जाते हैं जो भी, मतलब फॉर एग्जाम्पल मेरा रेनॉल्ड्स का पेन है, ये लिखते लिखते ही खत्म हो जाएगा। 10-12 क्वेश्चन लिखोगे ये खत्म हो जाएगा। 5 पेन साथ ले जाना। बट क्या, ये कैसे ले जाओगे आप साथ, ये पहले आप लिखोगे, हाँ, यूज करके, प्लस वाटर बोतल अपनी, प्लस हल्का खा लो, ऐसा नहीं वॉशरूम जाना पड़े बार बार, टाइम हो जाता है, एवरी मिनट काउंट्स। हाँ, हल्का खा लो, प्लस क्या, टेक सम टेबलेट्स ऑल्सो विद यू, जैसे एलर्जी का टेबलेट है, सर दर्द का टेबलेट है, ऐसे ऐसे टेबलेट, बी प्रिपेयर्ड, टेक इट वेरी सीरियसली, दिस इज नॉट योर यूनिवर्सिटी एग्जाम, प्रिपेयर रहो। पानी अपनी साथ ले जाओ। लड़के यूजुअली बोलते हैं पानी क्यों मैं साथ लूँगा, अगर वहाँ सर को बोलते हैं पानी दे दो, उससे 1-2 मिनट चले जाते हैं, एवरी सिंगल मिनट काउंट्स। 2 मिनट में, एट लास्ट में आपका 2 मिनट में यू कैन राइट 1 आंसर। सब कुछ इंपॉर्टेंट है, हाँ, प्रिपेयर होके जाओ, बी प्रिपेयर्ड कि आपको क्या आगे आने वाला है। एग्जाम इज नॉट ईजी, टेक इट वेरी सीरियसली, बट फ्रूट्स आर वेरी स्वीट ऑल्सो। कोई और क्वेश्चन? और हाँ, एक और बात बोलूंगा मैं, अपनी नॉलेज बेस ना इम्प्रूव इट। परसों मैं एक क्लास में था, किसी को मैंने बोला ब्राज़ील की कैपिटल क्या है, कोई बोल रहा है अर्जेंटीना। अपनी नॉलेज बेस इम्प्रूव कर दो। देखो इंटरव्यू में ना, देर आर अराउंड 8 या 9 पीपल जो आपका इंटरव्यू लेंगे, ठीक है, उनकी एज जो है ना, उनकी जो एक्सपीरियंस है, दैट इज मोर देन योर एज, यू कैन नॉट फूल देम। आप कितनी भी कोशिश कर लो चतुर बनने की, बट यू कैन नॉट फूल दोज 9 पीपल। हाँ, 9 लोग आपका ग्रिल करेंगे एटलीस्ट आधा घंटा, 20 मिनट, विदिन 2 मिनट्स दे विल चेक वेदर यू आर नॉलेजेबल और नॉट। अपनी नॉलेज बेस इंप्रूव कर लो। कोई आपको बोलेगा इंटरव्यू बस इसके लिए है, इंटरव्यू इज योर चेक ऑफ पर्सनैलिटी, बोलते हैं ना लोग, इट इज रॉन्ग, दिस इज चेक ऑफ योर नॉलेज। पहली नॉलेज चेक हो जाएगी वहां पर, एनालिटिकल रीजनिंग, देन ऑल्सो योर पर्सनैलिटी। जब नॉलेज नहीं होगा तो पर्सनैलिटी को लेके क्या करेंगे, ठीक है। वहां पर जो इथिक्स के केस स्टडीज आते हैं ना हमें, इथिक्स में, वहां पर दे गिव यू केस स्टडी, देन देयर ऑल नी,
उसी विदाउट थिंकिंग कि यू हैव टू आंसर दोज केस स्टडी. कितना सोचोगे आप 30 सेकंड में, मैक्सिमम 30 सेकंड. अगर 30 सेकंड भी इज अ बिग पॉज, हाँ, अगर 30 सेकंड से अलावा आपने ले लिया तो दिस विल गिव रॉन्ग इंप्रेशन. ठीक है, दिस कम्स हैंडी एनालिटिकल रीजनिंग जो आपके केस स्टडी वहाँ पर देते हैं आपका, वो देते हैं सिनेरियो एक. फॉर एग्जाम्पल आपका बॉस है दैट इज़ डूइंग फेवर टू समबडी बट दिस इज़ रॉन्ग, लॉ वायलेट हो रहा है, बट दैट पर्सन इज इन नीड ऑफ द हेल्प फ्रॉम योर बॉस, तो वट विल यू डू इन दैट सिचुएशन. ये क्वेश्चन मुझे पूछा था, कैसे करोगे तू? ये तो जनरल आंसर तो नहीं देना, ये तो मैं किसी को भी रास्ते में पूछूंगा क्या आंसर देना. यू हैव टू बैक इट विद सम आइदर लॉ और वॉट, हाँ, लॉ से देखेंगे आप, कोई किसी का थिंकर का कुछ होगा दिया हुआ जो वैलिड थिंकर होगा, जैसे PSIR में हमारे थिंकर्स हैं, उन्होंने क्या कहा होगा, या एथिकल डिलेमास हमारे हैं, पढ़े हैं एथिक्स में, वो कैसे हम सॉल्व करते हैं वहाँ पर. और ये इम्पॉर्टेंट है, योर नॉलेज बेस विल बी चेक्ड. फॉर एग्जांपल ये ब्राज़ील की कैपिटल, ये तो नहीं पूछेगा कोई, बट पता होनी चाहिए हमारे अपने के लिए, हाँ, दिस इज़ फॉर आर ओन बेनिफिट, योर नॉलेज बेस विल बी चेक्ड. क्या ये ल्यूसेंट का नाम सुना आपने, ल्यूसेंट जनरल नॉलेज? उसमें जो जनरल नॉलेज का पोर्शन है ना एंड में, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मेक श्योर के यू गो थ्रू दैट, हाँ, दिस विल इंक्रीज योर नॉलेज बेस. बाकी तो आप GS में पढ़ ही रहे हो, बाकी जो एक्स्ट्रा नॉलेज है दैट विल कम फ्रॉम हेयर, ल्यूसेंट जनरल नॉलेज. और एक चीज इंपॉर्टेंट है, ये वाली चीज, विदड्रॉ फ्रॉम योर सोशल लाइफ. आश्चर्य क्वेश्चन आसान पूछ आसान, इग्नाइटमेंट से मैं एडमिशन करने पूरे खानदान को पता चल रहा है क्या ये गया है KS पढ़ने, बस मैं बनो KS. अब फिर पूछने लगेंगे कब है एग्ज़ाम, हो गया आपकी सिलेक्शन, ये इतना प्रेशर बिल्डअप हो जाता है. डू नॉट ब्रैग अबाउट की योर प्रिपरेशन, अगर आपको सब कुछ आता है स्टॉप ब्रैगिंग अबाउट इट और विड्रॉ. बस आपके जो दोस्त हैं यही दोस्त है, आप बाहर के जो यूनिवर्सिटी दोस्त थे कॉलेज दोस्त थे वो आप उनके साथ, अगर इफ़ दे आर नॉट प्रिपेयरिंग दे आर नॉट नाउ योर फ्रेंड्स, हाँ, उनके साथ आप मिनिमम कॉन्टैक्ट में रहो. प्लस ये जो यहाँ पर जो दूसरा अभी पेंडेमिक है, दिस सोशल मीडिया, ये रील्स वगैरह, प्लीज़ प्लीज़ विदड्रॉ फ्रॉम दिस. मिनिमम यूज़ करो इफ़ यू आर नॉट एबल टू कंट्रोल इट, बट मिनिमाइज दिस यूज़. आजकल इंस्टाग्राम पे क्या बोल, कोई ये पेज आते हैं वो नोट्स भी दे देते हैं इंस्टाग्राम पे, दिस इज़ रॉन्ग. सोशल मीडिया मिनिमाइज इट्स यूज़, विदड्रॉ फ्रॉम योर सोशल लाइफ, जो आपके पुराने फ्रेंड्स थे भूल जाओ उनको, अभी स्टडी ग्रुप बना दो जो आपके अपने अभी फ्रेंड्स हैं, एंड स्टॉप ब्रैगिंग अबाउट इट. Do not tell anyone what I am doing. Do not reveal your plans to those who do not care, who are not involved in your life. बस अपने parents और अपनी close family को पता होनी चाहिए. Rest they do not need to know. बताओ, we have 5 minutes more. बता दो कोई अगर question होगा. कोई क्वेश्चन है, किसी ने अटेम्प्ट दिया है यहां प्रीलिम्स में, कोई अटेम्प्ट दिया है किसी ने प्रीलिम्स में? व्हाट आर यू प्रिपेयरिंग फॉर, UPSC और JKPSC? हाँ, देखो अगर जो हमारे कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए ना, देर इज ए कंसेंसस कि क्या क्वालिफाइंग दिस इज डिफिकल्ट देन क्वालिफाइंग वेयर. This is a general consensus. This has become more difficult now, even more unpredictable than UPSC. Prelims देख रही हो क्या आ रहा है? What is the cut-off? 50 जा रहा है cut-off. यहाँ पर तो एटलीस्ट 100 तो आसपास जा ही रहा है. Even this is your more predictable than JKS. यहाँ पर जो mains में marking हो रही है ना, that is more rational. Rational मतलब समझते हो? Whatever you are writing, जो आपका expected score होगा, बस plus minus 20-30 marks उधर ही हो जाता है. यहाँ पर इवन यू फॉर एक्सपेक्टिंग 100, या तो आपके 50 आएंगे या तो आपको 150 आएंगे. दिस इज दी इरेशनैलिटी वेयर एट JKPSC. जो आई वुड सजेस्ट एंटायर फोकस हेयर, जब ये हो जाएगा तो ये यहाँ पर ये कॉमन थिंकिंग है ना, यहाँ पर मेरा कॉम्पिटिशन यहाँ पर ही है,
विद इन द स्टेट, और यहाँ पर बड़ा कॉम्पिटिशन है. टेक इट फ्रॉम मी, जो भी मेरे 200 कोलीग्स है यहाँ पर, दिस इज अ कंसेंसस, दिस इज ईजियर देन वेट देन JKPSC. आई एम सीरियसली टेलिंग यू, आई एम नॉट जोकिंग. यहाँ पर ये हो रहा है, दिस एक्चुअली हैपन्स यहाँ पर. इफ यू आर एक्सपेक्टिंग सो, या तो आएंगे 85 या तो आएंगे 110. दिस वेरिएशन इज दिस, ओनली दिस मच वेरिएशन इज इन UPSC. आपका मोर ईजी है क्वालिफाई. डरने की कोई बात नहीं है, ना डरने की बात है कि 10 लाख एप्लीकेशन आते हैं. यू हैव कम हेयर, यू हैव टेकन एडमिशन, आपने प्लंज ले लिया है, ठीक है. अब डरने की बात नहीं है, गो फॉर UPSC. यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस करने की, मतलब ये हो ही जाएगा. सिलेबस इज कॉमन, गो फॉर, एम फॉर हायर. आपका JKPSC पे ज़्यादा मतलब दिमाग मारी खर्च नहीं करना. दिस योर UPSC, यू कैन डू इट. दिस इज़ नॉट कि यू कैन नॉट डू इट, यू कैन डू इट. प्लस प्लान भी आपके मैंने बता दिए हैं. एनीथिंग एल्स, शुड आई लीव, कुछ और करना है? पापेड़ वाला कहाँ गया? आ जाओ आप मेरे साथ. थैंक यू फॉर योर टाइम.